हरड़ के फायदे आयुर्वेद में खास तौर पर जाने जाते हैं। हरड़ में विटामिन सी, आयरन, मैंगनीज, कॉपर आदि भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जिस कारण से हरड़ के फायदे बढ़ जाते हैं। आपको बता दें कि हरड़ के लाभ पेट स्वस्थ रखने के लिए सबसे ज्यादा पॉपुलर हैं। कब्ज होने पर हरड़ को पानी में मिलाकर पिया जा सकता है। ऐसा करने से पेट में आराम मिलता है। इसके अलावा हरड़ के फायदे सेहत के साथ साथ बालों के लिए भी मौजूद हैं। हरड़ के लाभ वजन कम, खांसी जुकाम, गठिया आदि बीमारी में लाभदायक होते हैं। आपको बता दें कि आयुर्वेद के समय से हरड़ का इस्तेमाल किया जा रहा है। हरड़ के फायदे कई बीमारी में लाभदायक साबित होते हैं। हरड़ के इस्तेमाल आमतौर पर पेट की परेशानी के लिए किया जाता है। स्वस्थ डाइजेशन। अगर आपके पेट में अक्सर दिक्कत रहती है तो हरड़ के फायदे आपकी मदद कर सकते हैं। हरड़ के लाभ खाने को आसानी से तोड़ने में मदद करते हैं, जिससे खाना आसानी से पच जाता है। हरड़ का सेवन करने से गैस, कब्ज से भी राहत मिलती है। अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम कमजोर है तो हरड़ के फायदे आपके काम आ सकते हैं, जिससे आपका डाइजेशन स्वस्थ हो सकता है। कब्ज। कई लोगों ने अपनी दादी, नानी से हरड़ के फायदे कब्ज के लिए सुने होंगे। आपको बता दें कि हरड़ के लाभ सबसे ज्यादा कब्ज से राहत पाने के लिए पॉपुलर हैं। हरड़ को पानी में मिक्स करना चाहिए, जिसके बाद इसका सेवन करना चाहिए। हरड़ का सेवन करते समय इसकी मात्रा का खास ध्यान रखें। अधिक मात्रा में हरड़ खाने से नुकसान भी हो सकते हैं। खांसी जुकाम के लिए। शुरुआती खांसी जुकाम होने पर सबसे ज्यादा घरेलू उपाय अपनाए जाते हैं। सभी घरेलू उपाय में से हरड़ के फायदे सबसे पहले याद आते हैं। हरड़ के फायदे इम्यूनिटी स्ट्रांग करने में मदद करते हैं, जिससे बीमारी पैदा होने के आसार कम हो जाते हैं। खांसी जुकाम के लिए हरड़ का सेवन नमक या फिर पानी के साथ किया जा सकता है। अगर खांसी जुकाम ज्यादा है तो डॉक्टर की सलाह जरूर लें। वेट लॉस। हरड़ के फायदे वजन कम करने के लिए भी जाने जाते हैं। हरड़ के लाभ शरीर से टॉक्सिक तत्व निकालने में मदद करता है, जिससे शरीर अंदर से साफ रहता है। हरड़ में पाचन शक्ति को स्वस्थ रखने के गुण होते हैं। आपको बता दें कि अधिकतर बीमारी पेट से पैदा होती है। अगर आपका पेट स्वस्थ रहेगा तो आपका शरीर स्वस्थ रहेगा, जिससे मेटाबॉलिज्म अच्छा बना रहेगा। ऐसा होने से वजन भी कम होने में मदद मिलती है। हरड़ के फायदे के साथ साथ कसरत और बैलेंस डाइट का भी खास ध्यान रखें। सिरदर्द। हरड़ के फायदे सरदर्द में आराम देने में भी मदद करते हैं। सरदर्द होने के कई कारण हैं, जैसे कि तनाव, थकान, नींद पूरी ना होना, बदलता मौसम आदि। हर बार दवाई लेना भी सही नहीं होता है। ऐसे समय पर आप हरड़ को पीस लें और इसका पेस्ट सिर पर लगाएं और हल्के साथ से मालिश करें। ऐसा करने से सरदर्द में आराम मिल सकता है। जोड़ों में दर्द। हरड़ के फायदे जोड़ों के दर्द में आराम देने में भी मदद करते हैं। हरड़ में ऐसे कई पौष्टिक तत्व होते हैं जो जोड़ों के दर्द में आराम देते हैं। हरड़ का सेवन सही मात्रा में करने से जोड़ों के दर्द में आराम मिल सकता है। सेहतमंद आंखें। आजकल लोग मोबाइल, लैपटॉप का इस्तेमाल 24 घंटे करते रहते हैं, जो आंखों के लिए बहुत खराब है। इन सभी चीजों का इस्तेमाल सीमित समय के लिए ही करना चाहिए। अगर इनको इस्तेमाल करने से आपको आंखों में जलन होती है, हरड़ के फायदे आपकी मदद कर सकते हैं। हरड़ को पानी में रात भर के लिए भिगाकर रखें। सुबह उठकर हरड़ के पानी आंखें धोने पर आंखों को ठंडक और राहत मिलती है। अगर आपको आंखों में जलन ज्यादा है तो डॉक्टर से सलाह जरूर लें। स्वस्थ मुंह। कई बार पेट खराब होने से मुंह में छाले हो जाते हैं, जिससे ना कुछ खाया जाता है और कुछ पिया जाता है। ऐसी स्थिति में हरड़ के फायदे आपकी मदद कर सकते हैं। हरड़ का पेस्ट मुंह में लगाने से मुंह की गर्मी कम होने में मदद मिलती, जिससे छालों में आराम मिलता है। इसके साथ ही हरड़ से छालें, दांत और गला भी स्वस्थ रहता है। घाव भरने में मदद।
हरड़ के फायदे घाव ठीक करने में भी मदद करते हैं। आयुर्वेद में हरड़ का इस्तेमाल घाव भरने के लिए किया जाता है। हरड़ का पेस्ट घाव पर लगाने से घाव कम समय में भर जाता है। स्वस्थ त्वचा। हरड़ के फायदे त्वचा के लिए बहुत लंबे समय से जाने जाते हैं। हरड़ में ऐसे कई पौष्टिक तत्व मौजूद हैं जो त्वचा को सेहतमंद रखने में मदद करते हैं। हरड़ में एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन सी, मैग्नीज आदि पाए जाते हैं जो त्वचा को सेहतमंद बनाने में मदद करते हैं। हरड़ का इस्तेमाल त्वचा के लिए ऐसे कर सकते हैं। एक कटोरी में हरड़ पाउडर, बेसन, मुल्तानी मिट्टी और गुलाब जल डालें और मिक्स करें। मिक्स करने के बाद यह पेस्ट बन जाएगा। इस पेस्ट को त्वचा पर 15 से 20 मिनट के लिए लगाएं। अब सामान्य पानी से त्वचा अच्छे से धो लें। ऐसा करने से आपकी त्वचा फ्रेश और पोषण से भरपूर बन जाती है। मजबूत बाल। आपको बता दें कि हरितकी बालों को मजबूत बनाने में मदद करती है। बदलते मौसम, पसीना, धूल, मिट्टी के कारण बालों में रूसी हो जाती है जिससे बाल कमजोर हो जाते हैं। ऐसे में बालों का ख्याल रखना बेहद जरूरी हो जाता है। हरड़ के फायदे बालों को मजबूत बनाने में मदद कर सकते हैं। हरितकी के रस को बालों में लगाना अच्छा रहता है जिससे बालों को पोषण मिलता है और साथ ही बालों की जड़ें मजबूत बनती हैं। हरड़ के नुकसान। अधिक मात्रा में किसी भी चीज का सेवन करने से नुकसान हो सकता है। ऐसा ही हरड़ के साथ भी है। सही मात्रा में हरड़ खाने के फायदे कई सारे हैं, लेकिन अधिक मात्रा में हरड़ का सेवन करना नुकसान दे सकता है। बच्चों को हरड़ का सेवन कम से कम करवाना चाहिए। अधिक मात्रा में हरड़ का सेवन करने से ब्लड शुगर लेवल कम हो सकता है। डायबिटीज से गुजर रहे लोगों को हरड़ का सेवन करने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लेनी चाहिए।